शरकपुर शरीफ के नवाही गांव में नहर में शगाफ पड़ गया। असिस्टेंट कमिश्नर मजहर अली सरवर गुजर ने मौके पर पहुंचकर शगाफ को बंद कराने का काम शुरू करवा दिया। शरकपुर शरीफ के नवाही गांव गाजीपुर के करीब नहर में 2 जगह पर शगाफ पड़ गए। नहर में पड़ने वाले शगाफों से सैकड़ों एकड़ फसलें ज़ेरे आब आने का खदशा था। असिस्टेंट कमिश्नर शरकपुर मजहर अली सरवर गुजर ने मौका पर पहुंचकर शगाफ को बंद कराने का काम शुरू करवा दिया। शगाफों को बंद करने का काम शुरू होने पर जिम्मेदारों ने सुख का सांस लिया। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि इंतजामिया ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए किसानों को बड़े माली नुकसान से बचा लिया।